हेलो गाइस, मैं सब डॉक्टर रितिका, फिजियोथेरेपिस्ट फ्रॉम नागपुर। अगर आप यंग हो और आपके घुटने में पेन आ रहा है और साथ में घुटना मोड़ने या सीधा करने में क्लिकिंग साउंड आ रहा है, देन ट्राई दिस सिंपल एक्सरसाइजेस। पहली एक्सरसाइज के लिए आपको घुटने के नीचे पिलो रखना है और घुटने से प्रेस करना है, 5 सेकेंड्स होल्ड करना है, रिलैक्स करना है। ऐसे आपको 10 to 15 टाइम्स रिपीट करना है। देन सेकेंड एक्सरसाइज के लिए आपको पैर सीधा रखते हुए इसको टर्न करेंगे एंड 30 डिग्री रेस करेंगे, 5 सेकेंड्स होल्ड करेंगे, देन डाउन। थर्ड एक्सरसाइज के लिए सेम पैर को टर्न करेंगे, घुटने को टाइट करेंगे, 5 सेकेंड्स होल्ड करेंगे, देन रिलैक्स। फोर्थ एक्सरसाइज के लिए घुटने के नीचे आपको ऐसा फोम रोलर या लोड होगा घर पे, वो भी आप रख सकते हैं और रेस करेंगे और पंजे को अंदर करेंगे, 5 सेकेंड्स होल्ड करेंगे, देन डाउन। ये सभी एक्सरसाइज आपको 10 to 15 टाइम्स रिपीट करना है एंड ट्वाइस अ डे। थैंक यू।